বিরতির পর স্বাগত ফৌজদারি মামলা কি ফৌজদারি নিয়ে সচেতন করতে আছে দেখা গেছে আগরতলা পশ্চিম আগরতলা থানার পশ্চিম জেলা পুলিশ সুপার ডক্টর কিরণ কুমারকে ফৌজদারি মামলার সচেতনতার বিষয়গুলি তুলে ধরেছেন অর্থাৎ ফৌজদারি মামলা নিয়ে এই সচেতন করতেই আগরতলার পশ্চিম থানায় পুলিশ সুপারের উদ্যোগে এই গুরুত্বপূর্ণ বৈঠক যেখানে সমস্ত পুলিশ কর্মীরা উপস্থিত ছিলেন নয়া আইনের সচেতনতা বাড়াতেই এই গুরুত্বপূর্ণ বৈঠক এই আলোচনা সভা বলেই জানাচ্ছেন সংশ্লিষ্টরা কি বলছেন পুলিশ সুপার সোরাব अभी कम्युनिटी सर्विस जो वेस्टर्न कंट्रीज में होता है कम्युनिटी सर्विस जैसे लंदन में जाके कुछ रोटी बनाना या कुछ क्लीनिंग बनाना ऐसे जो कम्युनिटी सर्विसेज इंट्रोड्यूस किया गया है ये पहली बार ऐसा हुआ है इंडिया में उसके बाद कुछ कुछ स्ट्रिक्ट सेक्शंस भी है जैसे कि बारह साल का जो बच्ची है तो उसको अगर उसे दस और बारह साल के जो दस एज का तो जो बच्ची का, तो बच्ची का अगर रेप हो गया तो उसमें डेथ पेनल्टी जन और उसके बाद जो ऑफेंसेस जो है जो प्रीवियस टर्म से जो कम है उसका परमिशन ऑफ एस डी पी ओ का या कोई भी डीएससी का ये चाहिए और उसके बाद सेडिशन जो था वो अभी रिपील हो गया है अभी ये उसके बाद टेररिज्म के लिए नया सेक्शन आया है पेटी ऑर्गेनाइजमेंट के लिए नया सेक्शन आया है आप अगर कोई टेरिस्ट को आप किसी ने उसके घर में रखा या पूरी सपोर्ट किया उसके लिए भी बनेजमेंट आया है और उसके लिए एस पी का परमिशन लेके लिए केस देना है उसके बाद वॉक लिंचिंग के लिए अभी जो भी लिंचिंग क्या अलावा हमारा जो सी आर पी सी बहुत आउटडेटेड था सेवन नाइनटीन सेवेंटी थ्री का अभी लेटेस्ट बी एन एस एस उसको रिप्लेस कर रहा है इसमें बहुत सारा टेक्नोलॉजी के ऊपर और फोरेंसिक साइंस के ऊपर फोकस किया हुआ है इसमें एक जीरो अटैक पहले से था अभी जिसका एक्सिक्यूटिव प्रोविजन दिया है वन सेवेंटी थ्री बी एन एस एस ने कोई भी कहीं से भी जीरो एफ आई आर क्रॉस कर सकता है और ई एफ आई आर का एक नया टर्म इस है इसमें कोई भी है इसमें मोबाइल या ई मेल व्हाट्सएप कहीं से भी ई एफ आई आर कोई भी एक आदमी होकर कहीं से भी लॉन्च कर सकते हैं और सेक्शन फाइव थर्टीएसएस बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें ऑल ट्रायल्स इन्वेस्टिगेशन प्रोसीडिंग्स इसमें इलेक्ट्रॉनिक मोड में भी करने का एक सुविधा दिया हुआ है उसके बाद पुलिस को प्रॉपर्टी अटैच करना जो क्रिमिनल है उसका भी क्लियरली प्रोविजन और गाइडलाइंस আপনারা শুনলেন পুলিশ সুপারের বক্তব্য নয়া ফৌজদারি আইন নিয়ে সচেতন করতেই এই কর্মশালার আয়োজন বলে জানাচ্ছেন পুলিশ সুপার নয়া আইনের সচেতনতা বাড়াতে এবং সেই আইন কি প্রত্যেকটা বিষয় নিয়ে আজ পুলিশ সুপার অবগত করান উপস্থিত সমস্ত পুলিশ কর্মীদের নিয়ে নিচে ছোট্ট একটি বিজ্ঞাপন বেরোতে সঙ্গে থাকুন